बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों के एच कंप्यूटर्स में आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज एक और नए इशू के साथ और उसके सोल्यूशन के साथ मैं आपके सामने हाज़िर हूँ और मेरे पास आज डेल का चार्जर है और इस चार्जर की केबल हम रिप्लेस करेंगे इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले दोस्तों आपने करना ये है कि इसका जो कवर है उसको आपने ओपन करना है और इसके अंदर जो सर्किट बोर्ड है उसको आपने खोलना है और उसके ऊपर आपने केबल को अटैच करना है। इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा आपको कि कैसे आप आसानी के साथ इसको ठीक कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपने जो इसके जोड़ हैं कवर के उसके अंदर आपने आहिस्ता आहिस्ता थिनर को डालना है और कुछ देर इंतज़ार करना है ताकि इसके अंदर लगी हुई गम जो ग्लू है वो बिल्कुल नरम हो जाए और नरम होने के बाद ये आसानी के साथ चार्जर खुल जाए। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसके किनारों के अंदर जो थिनर है उसको आहिस्ता आहिस्ता डाला है और डालने के बाद मैं इसको कुछ देर के लिए रख दूंगा तो ये जोड़ इसके नरम हो जाएंगे और इसके अंदर जो ग्लू मौजूद है वो बिल्कुल नरम हो जाएगा। तो मैं किसी भी जो लोहे का स्क्रैपर है या लोहे का कुछ भी आपने टूल है वो ले लेना है जो आसानी के साथ आप इसके इस हिस्से में प्रेस करेंगे ओपन करेंगे तो ये खुल जाएगा। तो आपने इसको आहिस्ता आहिस्ता किनारों से ऊपर की जानिब उठाना है तो ये बॉडी पूरी की पूरी खुल जाएगी और जो बोर्ड है वो बाहर आ जाएगा। सर्किट बोर्ड ये देख सकते हैं आप, ये बिल्कुल आसानी के साथ खुल चुका है और कोई बॉडी फूट फूट का शिकार नहीं हुई है, बिल्कुल आसानी के साथ ये खुल चुका है। दोस्तों ये इसका कवर आपने साइड पे रखना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये 3 वायर्स इसके साथ कनेक्टेड हैं और ये वायर दोस्तों ख़राब हो चुकी है। इसका जो पिन वाली साइड है वहाँ पे ये इशू है और वोल्ट नहीं आ रहे हैं तो वहाँ से ये डैमेज होने की वजह से ये चार्जर लैपटॉप को चार्ज नहीं कर रहा है। तो इसको हम रिप्लेस करेंगे। सबसे पहले आप देखें कि इसके जो कनेक्शन हैं वो किस तरह हैं और कौन कौन सी वायर्स का क्या मकसद है। ये जो ब्लू वायर आप देख सकते हैं ये आईडी की वायर है। इसका मतलब ये है कि जब ये चार्जर आपके लैपटॉप के साथ कनेक्ट होता है तो वहाँ पे इसकी जो कॉन्फ़िगरेशन है और इसके वाट हैं और वोल्ट हैं वो इसको डिटेक्ट कर लेते हैं। तो ये आईडी की वायर है और रेड वाली वायर जो है मेन वोल्ट 19 वोल्ट या 19.5 वोल्ट आ रहे होते हैं तो ये रेड वायर मेन वोल्ट्स की है। तो वहाँ पे मदरबोर्ड पे आपको वी आउट के नाम से लिखा हुआ नज़र आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हमने ग्राउंड चेक करनी है कि इसमें जो ग्राउंड की केबल है वो ये ब्लैक वाली ग्राउंड केबल है। रेड वाली जो हमारी केबल है वो जो है वो मेन वोल्ट है और ब्लू वाली है आईडी की वायर है और दूसरी जो है वो ग्राउंड की है। ये दूसरी केबल दोस्तों हमने ली है जो हमने इस चार्जर के साथ लगानी है। तो इसमें आप देख सकते हैं रेड वाइट और ब्लैक कलर की केबल्स हैं। वायर का कनेक्शन है तो हम मीटर की मदद से इसकी कनेक्टिविटी चेक करेंगे, कंटिन्यूटी चेक करेंगे और चेक करने के बाद आपको बताएंगे कि इनमें से ब्लैक वायर ग्राउंड है या वाइट ग्राउंड है। तो इस केबल के अंदर दोस्तों ये वाइट वाली वायर जो है ये ग्राउंड है और ब्लैक वाली जो है ये हमारी आईडी की केबल है और रेड वाले जो है वो स्टेबल वोल्ट की केबल है। वाइट वायर जो है वो आपकी ग्राउंड है, देख सकते हैं हमने मीटर से चेक कर लिया है और ब्लैक वाली स्टेबल है और ब्लैक वाली जो है वो आपकी ग्राउंड है। सॉरी ब्लैक वाली जो है आपकी वो आईडी है और वो जो वाइट है वो ग्राउंड है और रेड स्टेबल वोल्ट है। दोस्तों आयरन की मदद से, सोल्डरिंग आयरन की मदद से आप जो ये केबल है इसको उतार लेंगे। आपने तीनों वायर्स का जो कनेक्शन है वो ख़त्म कर देना है और सोल्डरिंग आयरन की मदद से इसको आपने अलग कर लेना है। तो दोस्तों ये केबल हमने अलग कर ली है। अब हम आपको दिखाएंगे कि ये जो 3 कनेक्शंस हैं ये किस तरह के हैं और इनको आपने कहाँ कहाँ किस तरह लगाना है। आप देख सकते हैं कि ये मदरबोर्ड की बोर्ड के अंदर वाली साइड पे एक आईडी का कनेक्शन है और एक वी आउट का कनेक्शन है और एक जीएनडी का कनेक्शन है।
तो जो दूसरी केबल हमने रिप्लेस करनी है इसके साथ, वो आपको हम दिखाते हैं कि वो कैसी आपने करनी है। आपने सकर की मदद से इसके जो होल हैं उनको क्लियर कर लेना है ताकि सोल्डरिंग इसके अंदर मौजूद ना हो। और ये हमारे होल हैं, ये बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। और अब हम इसमें दूसरी केबल को इंसर्ट करेंगे, दूसरी केबल को लगाएंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं कि ग्राउंड पे मैंने वाइट केबल लगा दी है और रेड केबल मैंने स्टेबल वोल्ट यानी वी आउट पे लगा दी है। और दूसरी जो आईडी वाली जगह पे है वहाँ पर मैंने ब्लैक केबल को लगा दिया है। इंतहाई एहतियात के साथ आप वोल्ट मीटर की मदद से सारी चीज़ों की तसल्ली करेंगे तो उसके बाद आपने ये काम सरअंजाम देना है, ताकि कोई वायर गलत लगने की वजह से या कनेक्शन गलत बनने की वजह से आपके लैपटॉप को कोई नुकसान ना पहुंच जाए। इंतहाई आसान तरीके के साथ आप ख़ुद इस काम को कर सकते हैं और बहुत ज़बरदस्त तरीका है। आप एक महंगे चार्जर को ख़रीदने की बजाय आप ख़ुद थोड़ी सी अमाउंट खर्च करके आप इस चार्जर को ख़ुद ठीक कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने तीनों वायर्स का जो कनेक्शन है वो बना दिया है और बिल्कुल आराम के साथ, तसल्ली के साथ आप देख सकते हैं ये रेड, वाइट और ब्लैक केबल मैंने अपनी अपनी जगह पर लगा दी है जहां पर इनकी कनेक्टिविटी बनती है। दोस्तों जो इजाफी ऊपर वाला हिस्सा होगा उसको आप कटर की मदद से काट दें ताकि वो शॉर्ट ना हो आपस में। ओके, अब आपने करना ये है कि इस कवर को बंद कर देना है। आपने आसानी के साथ आप इसको बंद करेंगे और बंद करने के बाद दोबारा हम चार्जर के साथ चार्जर को लैपटॉप के साथ लगाकर एक दफ़ा तसल्ली कर लेंगे कि हमारा जो चार्जर है वो बिल्कुल ओके हो चुका है और वो लैपटॉप को चार्ज भी कर रहा है। पॉइंट को आप साफ़ कर लेंगे। साफ़ करने के बाद हम इसको बंद करेंगे। आप देख सकते हैं कि कितने खूबसूरती के और सफाई के साथ ये हमारी वायर्स लग चुकी हैं और बिल्कुल इनमें आपस में कोई टकराव नहीं है और बिल्कुल ये अलग अलग हैं। अब हम कवर को बंद करेंगे। कवर को आप इंतहाई एहतियात के साथ बंद करेंगे। जिस तरह आपने खोला है उसी तरह दोबारा आपने इसको बंद कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपने हल्की हल्की किनारों पर आपने एल्फी लगानी है या मतलब ग्लू लगाना है ताकि ये दोबारा ना खुले। लेकिन अगर बवक्त ज़रूरत आपको खोलना पड़ जाए तो आप आसानी के साथ खोल लें। ये हल्का हल्का ग्लू मैंने डाला है और आप इसको किसी भी चीज़ की मदद से आप दबाव देकर आप इसको कुछ देर के लिए रख देंगे तो ये इंतहाई मजबूती के साथ ये जुड़ जाएगा और दोबारा नहीं खुलेगा। लेकिन अगर आप खोलना चाहें तो ये आसानी के साथ खुल भी सकता है। दोस्तों ये हमारा चार्जर तैयार हो चुका है। हम आपको अब डेल के लैपटॉप के साथ आपको प्लग इन करके चेक करवाएंगे कि जो हमने केबल इसके साथ चेंज की है वो केबल हमारी बिल्कुल ओके हो चुकी है और चार्जर भी हमारा ओके हो चुका है। आप देख सकते हैं कि बैटरी का जो चार्जिंग इंडिकेशन है वो बिल्कुल शो हो रहा है और बिल्कुल ये ओके हो चुका है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। तब तक अल्लाह।